तो फ्रेंड्स हम लोग पहुंच चुके हैं राइन फॉल्स। जैसे कि मैंने आपको पिछले व्लॉग में कहा था कि हम राइन फॉल जाएंगे। सो दिस इज़ द पार्किंग एरिया एंड लेट्स हैव अ लुक। 1 2 and 3। तो ये है राइन फॉल्स। सो इस रिवर का नाम है राइन रिवर और ये जर्मनी से आती है और यहाँ पे जस्ट इसका फॉल होता है तो इसको राइन फॉल्स कहा जाता है। सी सो अभी मैं आपको वहाँ लेके चलता हूँ। ओके लेट्स गो। ये वाली ये आपको सेंटर में रोकती है यहाँ पे और उससे आप वहाँ जा सकते हो उस पॉइंट पे जहाँ पे ऊपर फ्लैग लगा हुआ है। ये वाला ठीक है येलो बोर्ड से उसके चार्जेस थोड़े ज़्यादा होते हैं। आई थिंक 14 फ्रैंक के आसपास अभी बताता हूँ आपको। ठीक है वो देखिए फ्लैग लगे हैं, ऊपर से ट्रेन जाती है, वहाँ से ट्रेन जाती है। ये है राइन फॉल्स, राइन रिवर और अब हम इस ब्रिज को क्रॉस करके उस तरफ जाएंगे बट पहले हम लोग लेंगे टिकट। आइए लेट्स गो। और हमने 2 टिकट्स ले ली हैं, बाकी मेरा ग्रुप जा चुका है तो हम 2 ही बचे हैं अभी। ये टिकट ले लिया, ये 7 यूरो का टिकट है। इससे हम ब्लू वन पे घूमेंगे, 2 राउंड लेगा जो राइन फॉल्स के और फिर वहाँ से हम दूसरी साइड जाएंगे जहाँ पे कैसल है, उसके बाद कैसल घूमेंगे। सो लेट्स गो। आइए आजा लेके आइए हम आपको लेके चलते हैं राइन फॉल्स। लेट्स गो। इसमें हम जा रहे हैं अभी बोट पे। तो ये है ब्लू बोट जिस पे हम जाएंगे। E36 you can see blue line E36। so it's just 7 ticket। come fast। So this is 2 number boat point, okay? 4 number boat. So we will wait here for our turn. Okay? This is Rheinfall. So this is our boarding point, guys. देखिए कैसे यहाँ पे बोट लगाते हैं, चिक करके ऊपर आ जाती है। तो बस ये देखिए पीछे रेड बोट आ रही है, रेड बोट। इस पे भी जाएंगे हम, उस साइड जाएंगे, कैसल दिखाएंगे आपको। ठीक है वो देखो वो जा रही 4 नंबर हमारी बोट, वो घूम कर वापस आएगी अभी। फ्रेंड्स हम बैठ चुके हैं 4 नंबर बोट में, 4 नंबर, और ये जस्ट स्टार्ट हो गई है। सो अब हम जा रहे हैं दूसरी तरफ। किधर जा रहे हैं दिखाऊं? वहाँ जा रहे हैं। सो लेट्स टेक अ राइड ऑफ दिस 4 नंबर बोट स्विट्जरलैंड।
go. Oh, हो गया काम, ये हो गया भाई। Oh! Oh! कैमरा भी दिया, कोई बात। अब हम लोग जा रहे हैं यहाँ से बाहर। बाय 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 बाय, थैंक यू थैंक यू। दिस इज 2 नंबर बोट गाइस। ये 2 नंबर जो बोट है सिर्फ इधर से उधर ट्रांसफ़र करती है और उधर से इधर वापस लेके आती है, बस, और कोई काम नहीं है इसका। हाय, हेलो, गो बैक। या बोट से इधर आ गए हैं और अब हम जा रहे हैं ऊपर। देखिए देखिए ऊपर से व्यू देखिए। चलो आओ बाहर। सो गाइस, इन्होंने कैसल क्लोज कर रखी है, तो मैं आपको एक ये बाहर का व्यू दिखाता हूँ कि इस साइड से जो एंट्री है वो यहाँ ऐसी है। और देन अब हम चल रहे हैं नीचे, जहाँ पर आपने वो बोट में देखा था ना, एक पॉइंट बना हुआ था बाहर की तरफ निकला हुआ, जहाँ से झरना निकल रहा था, बह रहा था। तो अब हम आ जाएंगे। देखिए, अगर फ्रेंड्स, अगर आपको 20 यूरो का मज़ा फ्री में लेना है तो आप लिफ्ट में आ जाइए। देखिए ऊपर का टॉप का व्यू है। ओह, यू आर लिविंग इन स्विट्जरलैंड, ओके। तो फ्रेंड्स, हम लोग आ चुके हैं इस पॉइंट पे। ये सर है हमारे श्रीलंका से, बट यहाँ रहते हैं और इन्होंने हमें हेल्प करी। तो दोस्तों, अब हम आपको वहाँ लेके जा रहे हैं जो पॉइंट के ऊपर, और इस पॉइंट पे जाने के लिए 5 फ्रैंक की टिकट लगती है। तो आप जब भी यहाँ पर आओ इस पॉइंट पे ज़रूर जाना है यार, क्योंकि दोबारा लोग आपने आना नहीं है, एक ही बार जाना है। या जाएंगे भी तो बहुत टाइम आ जाएंगे, तो इस पॉइंट पे ज़रूर जाना। और बोट राइड भी ज़रूर करना, मस्ट है यहाँ पर आने के बाद राइनफॉल। चलिए आइए, आपको आगे नज़ारा दिखाता हूँ उस पॉइंट से। बहुत ही अल्टीमेट पॉइंट है। So this is the last point, friends. Woohoo! See the water more closely. Yeah. Rheinfall for you. फोटो वहाँ से यहाँ से आएगी, वहाँ से। See guys, स्विट्जरलैंड।
सो दोस्तों हम आ चुके हैं वापस अपनी रेड बोट पे और जा रहे हैं वापस बैक टू पार्किंग एरिया। सो आई होप गाइज आपको ये पसंद आया होगा ब्लॉग, तो प्लीज़ जल्दी से शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा अगर आप नए हैं तो, और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर करना। ओके, फिर मिलेंगे नेक्स्ट व्लॉग में बहुत ही जल्दी। बाय बाय, टेक केयर, सब्सक्राइब जरूर करना नहीं किया तो। ओके, बाय बाय।